सत श्री अकाल दोस्तों, समा हैगा सवेर दा तकरीबन बजे हुए ने 7 ते मौसम अज बहुत अच्छा है। दिन हैगा शुक्रवार ते 31 जुलाई हैगी है तारीख ते असी अज बाहर सवेरे सवेरे कर रहे हैं सैर। स्वागत है ਤੁਹਾਡਾ ਹਰੀਥਵੀ ਬਹਿਲ ਤੇ ਮਮਾ ਰੌਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਮੀਨਾਕਸ਼ੀ। ਦੋਸਤੋ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਗ੍ਰੀਨਰੀ ਹੈ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਵਲੌਗ ਬਣੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਮੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਘਰ ਤੋਂ। ਕਿਉਂ ਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਹਰੀਥਵੀ ਦੇ ਪਾਪਾ ਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਦੈਟਸ ਵਾਈ। ਤੇ ਅੱਜ ਮੌਸਮ ਵੀ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਹੈ ਔਰ ਮੇਰਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਟੰਮੀ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਫ ਟਾਈਫਾਇਡ। ਜਿਹੜੀ ਮੈਡੀਸਿਨਸ ਵਗੈਰਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਨਾ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ESR ਦੇ, ਉਦੋਂ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਬੈਲੀ ਫੈਟ। ਬੈਲੀ ਫੈਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਐਕਚੁਅਲੀ, ਇਹ ਨਾ ਵਾਟਰ ਰਿਜ਼ਿਸਟ ਕਰਦਾ ਮੇਰੀ ਬਾਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਦੋਂ। ਇਸ ਲਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਅਭੀ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਹੀ ਹੂੰ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਫਾਈਡ ਕਰਕੇ ਥਕਾਵਟ ਬਹੁਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਹਲਕਾ ਹਲਕਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਵਾਕ ਸਟਾਰਟ ਕਰਾਂਗੀ, ਫਿਰ ਯੋਗਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕਰਦੀ ਹੂੰ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੀ। ਚਲੋ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸੈਰ। ਹਰੀਥਵੀ ਨੂੰ ਸਾਈਕਲਿੰਗ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਹੈ ਅਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਪਾਪਾ ਆਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਇੱਦਾਂ ਸਾਈਕਲਿੰਗ ਕਰਾਉਣ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਇੰਜੋਏ ਭਰਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਅਤੇ ਹਰੀਥਵੀ ਲਗਾ ਰਹੇ ਸੀ ਰੇਸ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੀ ਬੈਂਡ ਜਲਦੀ ਹੀ ਬੱਜ ਗਈ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਫ ਟਾਈਫਾਈਡ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟੈਮਿਨਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਘੱਟ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਆਹ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨਾ ਗ੍ਰੀਨਰੀ ਸੀਗੀ ਔਰ ਇਸ ਗ੍ਰੀਨਰੀ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਲਈ ਮੈਂ ਅਤੇ ਹਰੀਥਵੀ ਇੰਨੀ ਦੂਰ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਫਸਲ ਬੀਜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਝੋਨੇ ਦੀ ਫਸਲ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ ਵਲੌਗ 'ਚ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ, ਸਾਡੇ ਏਰੀਆ 'ਚ ਚਾਵਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਾਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਝੋਨਾ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਗ੍ਰੀਨ ਗ੍ਰੀਨ ਹੈ, ਪੇੜ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਅੱਛੇ ਨੇ। ਬਸ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਲਈ ਹੀ ਅਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਜਿਹੜਾ ਇੰਨੀ ਦੂਰ ਆਈਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਗ੍ਰੀਨਰੀ ਦੇਖਣਾ ਔਰ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਸਵੇਰ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇਖਣਾ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਆਈਸਾਈਟ ਨੂੰ ਤਾਂ ਵਧੀਆ ਬਣਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਮਾਇੰਡ ਨੂੰ ਵੀ ਰਿਫਰੈਸ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਅਤੇ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਜਾਂ ਯੋਗਾ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਕੀ ਹੀ ਕਹਿਣਾ। ਤੋ ਚਲੋ ਬਸ ਮੇਰੇ ਥਰੂ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਵਲੌਗ ਦੇ ਥਰੂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਅੱਜ ਝੋਨਾ ਲੱਗਿਆ ਅਤੇ ਹਰੀਥਵੀ ਇੰਜੋਏ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਸਾਈਕਲਿੰਗ। ਵਲੌਗ ਦੋਸਤੋ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਓ ਪੂਰਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਵਲੌਗ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਘਰ ਦੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਸਵਾਦਿਸ਼ਟ ਮਿਠਾਈ। ਗੁਣਾਂ ਨਾਲ ਭਰਪੂਰ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜਾ ਰਕਸ਼ਾ ਬੰਧਨ ਆ ਰਿਹਾ, ਰੱਖੜੀ ਆ ਰਿਹਾ ਤਿਉਹਾਰ, ਆਹ ਦੇਖੋ ਹਰੀਥਵੀ ਦੇ ਪਾਪਾ ਨੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਵੀ ਕੈਪਚਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤਿਉਹਾਰ ਆ ਰਿਹਾ ਰਕਸ਼ਾ ਬੰਧਨ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਰਨਾ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਅਤੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮਿਠਾਈ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਉਹ ਮਿਠਾਈ ਨੂੰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਸਕਣ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਿਊਟ੍ਰੀਸ਼ਨ ਵੈਲਿਊ ਵੀ ਮਿਲੇ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਥੱਕ ਹਾਰ ਕੇ ਅਸੀਂ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵਾਪਸ ਅਤੇ ਇਹ ਅਸੀਂ ਘਰ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਬਾਅਦ, ਐਕਚੁਅਲੀ 5-6 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਘਰੋਂ ਇੱਦਾਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਹਾਂ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਨੂੰ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਬਸ ਮੇਰਾ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦਾ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਹਰੀਥਵੀ ਬਹਿਲ ਅਤੇ ਮਮਾ ਰੌਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਮਾਂ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਹੈ, ਤਕਰੀਬਨ 6:15 ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਘਰ ਆ ਗਈ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਾਹੂ ਜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਰੂਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੇਮ ਖੇਡਣ 'ਚ ਬਿਜ਼ੀ ਨੇ। ਮੈਂ ਬਣਾਉਣਾ ਆ ਹੁਣ ਡਿਨਰ, ਰੋਟੀ ਲੱਗੀ ਆ ਬਣਾਉਣ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਹਾਲ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿੱਦਾਂ ਅਸਤ ਵਿਅਸਤ ਹੋ ਰੱਖਿਆ ਯਾਰ। ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਨਾ ਮੇਰੇ ਬਾਲਾਂ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ 3-4 ਦਿਨਾਂ 'ਚ, ਗਰਮੀ ਇੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਐਕਚੁਅਲੀ, ਗਰਮੀ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿ ਬਾਲ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਬੰਨ ਕੇ ਰੱਖਦੀ ਹਾਂ ਔਰ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਇੰਨਾ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸਵੇਰੇ ਗਿੱਲੇ ਬਾਲ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਉਹ ਬੰਦ ਕਰਨੇ ਪਏ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਗਿੱਲੇ ਬਾਲ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਲਓ ਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਯਾਰ। ਬਿਲਕੁਲ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਕਾਉਣ ਦਾ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਰੋਟੀ ਬਣਾਉਣ ਅਤੇ ਟਰਾਈ ਕਰਨ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਅੱਜ ਕੁਛ ਨਵਾਂ। ਸੈਕਿੰਡ ਟਾਈਮ ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਟਰਾਈ ਕਰਨਾ, ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅੱਜ ਤੋਂ 1.5-1.5 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਮਿਠਾਈ ਰੈਸਪੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਸਬਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਬਣਾਉਣੀ ਆ ਸਿੰਪਲ ਭਿੰਡੀ ਬਣਾ ਲੈਣੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਹਜੇ ਮੇਰੇ 1-2 ਕੰਮ ਹੋਰ ਨੇ, ਕੱਪੜੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਬਾਬੂ ਦਾ ਰੂਮ ਵੀ ਹਜੇ ਸਾਫ਼ ਕਰਨਾ, ਬਾਬੂ ਨੂੰ ਨਹਿਲਾਉਣਾ ਵੀ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਖੁਦ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਆ ਕੇ ਲੱਗ ਗਈ ਹਾਂ, ਸਿਰਫ਼ ਇੱਕ ਹੱਥ ਧੋਏ ਨੇ। ਤਾਂ ਚਲੋ ਫਟਾਫਟ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਕਿਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਗਾਇਸ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਇੰਨੀ ਹੱਲਾਸ਼ੇਰੀ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਬਸ ਆਪਣਾ ਥੱਕ ਗਈ ਮੈਂ ਬੋਲ ਬੋਲ ਕੇ, ਆਪਣਾ ਪਿਆਰ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਦਿੰਦੇ ਰਹੋ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, ਐਟਲੀਸਟ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਫਰੈਂਡ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਤਾਂ ਜੋ ਸਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਵਧੇ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੌਸਲਾ ਮਿਲੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਹੋਰ ਵੀ ਕੁਛ ਕੁਛ ਅੱਛਾ ਕਰਾਂ। ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਤਾਂ ਕਰਾਂ ਬਟ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਯੂਟਿਊਬ 'ਚ ਨਾ ਮੈਂ ਇਸ ਯੂਟਿਊਬ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਖੁਦ ਵੀ ਗਰੋ ਕਰਦੀ ਪਈ ਹਾਂ ਅਤੇ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਫਟਾਫਟ ਕੰਮ ਖਤਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਦਿਸ ਇਜ਼
डिनर नू आज मैं बहुत सिंपल रखा है क्योंकि मैं मिठाइयाँ बनानियां ने ते दो तरह की मिठाई बनानी है क्योंकि आज का दिन है जो थोड़ा जहा मेरे को टाइम हैगा तो मैं तो डिनर के बना लगी हाँ सिंपल पिंडी तो पिंडी नू मैं थोड़ा इदा कटना शुरू कर दिता है तो हरित्वी वास्ते डिनर बनेगा बखरा वो मैं सोच रही हूँ सिंपल दलिया या खिचड़ी ही जी बना लव क्योंकि मेरा जो टाइम है थोड़ा सेव हो जाएगा तो मैं मिठाई जी आराम बना लवी। मिठाई बनाने के लिए मैं इतने लीतिया ने दो घीए लंबे वाले जिन्हों पंजाबी टानी कहने तो हिंदी के लौकी कहने तो उन्होंने मैं पहला अंदरों कट के बीज कढ़ ले सके तो आप कद्दूकस करांगे कद्दूकस उस पास्यों करना है जितों बारीक जड़ा कद्दूकस जड़ा है वह घीआ होगा कि लोग जो आप घीए की सब्जी बनाने ना तो सूख के बहुत थोड़ी रह जाती है तो क्वांटिटी तुहाडे उत्ते डिपेंड करती है तुसी किन्ने घीए लेने ने। मैं इतने एक होर डानी जी लै ली सी क्योंकि क्वांटिटी मैनू घट लग रही थी और वैसे भी बाद जो आप मिठाई बनानी शुरू करांगे इनू सेक लगावांगे तो ये जी है पक के बहुत घट रह जाएगी तो तुसी ये आप देखना है कि तुहानू किन्नी जी है क्वांटिटी चाहिए है। सारी घीआ नू कद्दूकस करन तो बाद मैं इत्थे कढ़ाई दे विच इहनू पा लिया है तो असी सब तो पहला इहदा पानी नचोड़ांगे। इत्थे एक होर भी तरीका है कि पहला तुसी पानी जिहड़ा कपड़े दे विच बन के घीए दा चंगी तरह नचोड़न तो बाद भी कढ़ाई दे विच पा सकदे हो। मैं तो इदां ही कढ़ाई दे विच पा लिया सीगा तो इत्थे इहनू पका के ही जिहड़ा इहदा पानी है वह बिल्कुल खत्म कीता सी। जे तुसी चाहुंदे हो कि जिहड़ी मिठाई है वह जल्दी बन जाए तो तुसी इहनू पहला ही किसी कपड़े दे विच पा के चंगी तरह नचोड़ के पानी काट सकते हो फिर मिठाई बनाने जो टाइम है वह घट लगेगा तो जो टाइम है वह सेव हो जाएगा। तो जो भी इनू घीआ नॉन स्टिक पैन के पाया तो इसलिए मैं ये घे हजे नहीं पाया क्योंकि नॉन स्टिक पैन है तो कोई यहोजा चक्कर है नहीं कि थले लगना शुरू हो जाएगा। अगर तुम किसी होर कढ़ाई के पाना है तो सब तो पहला एक चम्मच देसी घ्यो का पा लो तो उस तो बाद घीए जरा पका शुरू करो ता जो जड़ा कि आया पकते टाइम जड़ा वो थले ना लगे। ये बहुत ही वधिया मिठाई है तो बन के इन्नी ज़्यादा टेस्टी लगी सी ना कि यकीन ही नहीं होंदा कि घीए तो बनी मिठाई और हरित्वी दी जड़ी आ फेवरेट बन गई। मैं दो मिठाइया अज बनाइया ने लेकिन एक जड़ी है रैसपी तुहाडे नाल मैं इस ब्लॉग च शेयर करांगी तो दूजी जड़ी रैसपी वो स्पैशली बच्चों के वास्ते है तो उस मिठाई नू देख के बच्चे कभी भी ना नुक्कर कर ही नहीं सकते वो मैं जड़ी है तुहाडे नाल कल शेयर करांगी। अदरवाइज ये तो मिठाई जरूर बनाओ क्योंकि घीए का सीजन है घीए तो इन्ने लगे हुए ना साढ़े तो इन्ने लगे हुए ना प्लॉट च कि आप पता नहीं दिन के किन्ने क वंटते हैं तो ये मिठाई बच्चों नू पता ही नहीं चलेगा जोड़े बच्चे नक बुल कटते भी हो गए ना घीए की सब्जी नू लैके पर इस मिठाई नू खाण तो बाद घीए के जड़े आ दीवाने हो जाएंगे। तकरीबन 5-6 मिनट जिहड़ा घट गैस के उत्ते आप लौकी नू इनू घीए नू पकाना है ता जो इहदा अच्छी तरह जिहड़ा पानी है वह जिहड़ा हैगा आ निकल जाए तो जिहड़ी घीआ हैगा साडा अच्छी तरह पक जाए। मैनू तकरीबन 5-6 मिनट जड़े है इनू लगे सीगे मे बी जो थोड़ी जी क्वांटिटी है घट है वध है तो उस अकॉर्डिंग तुहानू टाइम लग सकता है। जो मेरा घीआ मैनू लग्या पक गया तो मैं इतने एक चम्मच जिहड़ा घ्यो का पा दिता है ये तुहाडे उत्ते डिपेंड करता है तुसी शुरू च पाना है शुरू च पा लो जिथे तुहानू लोड़ लगती है उत्थे जाके पाना है पा लो स्किप करना है स्किप भी कर सकते हो क्योंकि इनू मिठाई नू बनाने लई घी दी कोई जरूरत मैनू नहीं पई। मैं चालू हुई सीगी अज डिनर तो सब्जी तो मेरी बन गई है बस मैं मिठाइयां वाल हो गई तो हरित्वी ने अपना डिनर कर लिया उन्होंने मैं डिनर च बनाई सी खिचड़ी ढक के 2-3 मिनट पकाने तो बाद मैं फिर जरा अपना घीआ है उन्होंने चैक किया ये बिल्कुल जोड़ा पानी है वह खत्म हो चुका है तो फिर इतने मैं इनू 2-3 मिनट जरा अच्छी तरह पका लेना है। ये तुम देख भी सकते हो कि कलर जरा घीए का वो चेंज हो जाता है इस तो भी पता लग जाता है कि वह भुज गया कि नहीं है जो तुम इनू चख के टेस्ट करना है तो भी तुम्हें पता लग जाएगा। मैं तो टेस्ट करके ही पता लगा हूँ कोई चीज़ भुज गई है कि नहीं भुजी क्योंकि कुकिंग मैं इन्नी परफेक्ट नहीं हाँ तो बस थोड़ा बहुत जुगाड़ करके असी अपने जोगा तो हरित्वी जोगा जो बना लीदा इतने मैं ले लिया दुध जो इस स्टेज के उत्ते पाना है जो पानी बिल्कुल जो खत्म हो गया इतने मैं तकरीबन इन्ने घीए ना एक कोली दुध पूरा ही लिया होएगा ज़्यादा दुध नहीं लिया तकरीबन 250 मिलीलीटर तुम कह सकते हो मैं इतने दुध लिया है तो दुध पाने तो बाद आप लगातार हिलाते रहना है तो इतने आप डिजायर्ड चीनी जी है सूँ जिनी क लोड़ है वह पा देनी है तुसी चख के दे सकते हो जिमें का तुहानू इत्थे मिठा चाहिए तुसी उवें दा इत्थे मिठा ऐड कर सकते हो बिल्कुल साढ़े ते ही डिपेंड करता है। जे तुहाडे घर दे विच कोई डायबिटीज़ का मरीज़ हैगा है चीनी वगैरह नहीं खाता तो तुसी इहदे विच जिहड़ी शुगर फ्री आंदी है ना चीनी आंदी है जिहड़ी स्टीविया प्लांट तो बनी हुंदी है तुसी ओह भी ऐड कर सकते हो उहदा भी बहुत अच्छा स्वाद आता है क्योंकि मेरे मम्मी बनाते हुंदे सीगे इहदे लड्डू इहदा हलवा भी बनाते हुंदे सी ते ओह शुगर फ्री जिहड़ा आ प्रोडक्ट जिहड़ा स्टीविया प्लांट का हुंदा है उहनू यूज़ करते सी। आपां गैस नू घट रख के इहनू हिलाते रहना इहदे विचों आपां दुध नू भी बिल्कुल चंगी तरह जिहड़ा खत्म करना है क्योंकि मैनू दुध थोड़ा घट लग रहा सी ते मैं दुध लैके
के थोड़ा जहा होर पाया। तो इतने मैं थोड़ी जी जी मलाई ऐड की है क्योंकि इस मिठाई के असी खोआ जिन्हों मावा कहने वो जोड़ा वो वरतों नहीं करा, इसलिए मैं थोड़ी जी मलाई ये जी ऐड की है जो वो जो खोए वाला थोड़ा जहा टैक्सचर है वो आ जाए। तो असी इनू चला रहना है लगातार दुध पाने तो बाद मिक्स करते रहना है। वैसे तो यह थले नहीं लगता, थोड़ी चॉइस हैगी है, लेकिन हो सकता है मे भी कई बार चीनी करके नीचे लग जाता है। थोड़ी देर तुम इनू ढक के पका सकते हो। इतने मोस्ट इंपॉर्टेंट गल दसा कि बिच जो सानू ला के जो दुध जरा इदा कड़ना शुरू होंदा है तो सानू लगता है कि कितने दुध फट गया, क्योंकि मैंने इदा लग्या कि हाए दुध फट गया, लेकिन वो दुध फटता नहीं है, वह कड़ कड़ के इदा बनता है। इसलिए मैं मम्मी को बुलाया से इतने कड़ के दिखाया कि मम्मी देखो आ दुध जरा फट गया है, खराब हो गई है। तो शी सेड नो, यदा टेस्ट बिल्कुल बिल्कुल सही है, फटिया नहीं है। लेकिन मैं भी यकीन नहीं होया क्योंकि हरित्वी नू खिलानी हुंदी है, तो मैं थोड़ी देर बाद ना आप भी इनू जरा टेस्ट करके देखा कि दुध फट गया है कि इदा ही है। उस तो बाद आप ढक्कन रख के इनू थोड़ी देर पकन लई रख देना है, घट गैस से रखना है ताँ जो रिझ रिझ के दुध अपने आप घट दे घट हो जाए। नियर अबाउट 4-5 मिनट बाद मैं देखा तो दुध घटना शुरू हो गया सीगा। तो इतने मैं पाई है 1 कौली सुका दुध, तो नाल मैं इतने पाया है 1 कौली जी आप ठूठी घर के होंगी है वनू ग्राइंडर पीस के 1 कौली सुका दुध पाना है, 1 कौली तुसी जी है नारियल यानी कि ठूठी नू पचर के पाना है। ये टोटली ऑप्शनल है, तुहाडे ते डिपेंड करता है। ठूठी पाण नाल की होएगा कि इहदा टेस्ट जिहड़ा थोड़ा जिहा इनहांस होएगा, तो सुका दुध पाण नाल की हुंदा है कि इह च जिहड़ा हैगा ना मावे वर्गा जिहड़ा टैक्सचर आंदा है। उस तो बाद इहदे विच मैं 2 पिंच पा दित्ते सन ग्रीन कलर, तो देखो कलर कितना ज़्यादा अच्छा आया है। ग्रीन कलर फ्रेंड्स मैं इसलिए पाया सी क्योंकि जो असी घीए नूं पकाने आ इत्थे मैं 1 चम्मच देसी घिओ दा पाता है ताँ जो मिठाई दे विच थोड़ी जी चमक आ जाए। ग्रीन कलर मैं ताँ पाया सी फ्रेंड्स क्योंकि जो आपां घीए नूं पकाया तो उहदा कलर बिल्कुल डल हो गया सी, तो देखण नूं सोहणा नहीं लगता। ऑप्शनल है, तुहाडी मर्जी है, तुसीं पाणा है पा लो, नहीं पाणा है ना पा लो। जर्दे वाला तुहाडे कोल रंग है तुसीं उह पा लो, कलर दा की है। जदों ये थोड़ा ना आटे वाग कट्ठा जहा होने लग जाए इन्हें कढ़ाई छड़ दी है तो यदा मतलब जी सा मिठाई हो गई है। उस तो बाद मैं 1 थाली ली और उत्ते तेल लगा के उन्होंने ग्रीस किया, तो सारी मिठाई कढ़ के वो पा ली, तो चंगी तरह जरा मैं थाली देनू सैट करना शुरू कर दिता है। तो ये देखो चंगी तरह आप थोड़ा जहा टाइम लगेगा, मे बी शुरू के चम्मच के नाल बर्फी उपर उठेगी, पर टाइम लैके जी बर्फी जी है मिठाई है जी आराम इदा हो जाती है। बर्फी इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मैं इनू बर्फी का रूप देवगी, ये पीसिस बर्फी वाग कटागी। यह थोड़े तो डिपेंड करता है कि तुम ये लड्डू बनाने हैं तो लड्डू भी जोड़े आ बना सकते हो, तो लड्डू उदो बनने जो थोड़ा थोड़ा ये गर्म ही होएगा ना मिक्सर, उदो तो लड्डू है जोड़े आराम वज जाते हैं। कोई चाशनी की लड़ नहीं है, कोई मावे की लड़ नहीं है, कोई खोए की लड़ नहीं है। ड्राई फ्रूट्स तुम ऐड कर सकते हो, वो तुहाडी इच्छा है। ड्राई फ्रूट्स मैं इसलिए नहीं ऐड किए क्योंकि गर्मियों के दिन है, तो हरिथी थोड़ा जहा गर्मी वाली तसीर वाली चीज़ा जड़ियाँ है डायजेस्ट नहीं होंदिया, तो मेन तो मैं हर चीज़ हरिथवी ही उन्होंने मद्देनज़र रख के ही बनाती हाँ। तो हरिथवी इतने इन्नी ज़्यादा इंट्रस्टिड से जी मैं दूजी मिठाई बनाई है ना वो तो फटाफट चट कर गई सी। तो इतने फ्रिज दे विच आपां थोड़ी एक देर इनू रखांगे, अद्धा घंटा रखिया सीगा, फिर मेरी बर्फी जिहड़ी सैट हो गई उहनू मैं कट लिया ते इदां उहनू बदाम दी हेल्प दे नाल। हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल, कि तुसीं सारे साढ़े 8 हो गए ने। मैं 6 बजे किचन च गई सी, 2.5 घंटे हो गए ने, डिनर बन गया। हरित्वी का डिनर रात तो बनाया, उन्होंने खिलाया, बाकियों का डिनर बन के होट केसिस च बना के रख दिता है, सब हुण करनगे। मिठाइयां मैं अज बनाइया ने 2-2 और दोनों इन्नियां मस्त बनियां ने, मस्त मतलब बहुत टेस्टी बनिया ने, यम्मी बनिया ने। पता नहीं उन्होंने मैं केड़ी जड़ी है रेसिपी पहला शेयर करांगी केड़ी बाद। हाँ जी बेटा जी, नहीं बस इतने ही है। और हरित्वी जड़ी है ना मिठाइयां नू डेकोरेट कर दी पई है और वो इन्नी खुश है, उन्होंने पता ही नहीं लगता दोनों चो केड़ी मिठाई वो जड़ी है अपने लिए चूज़ करे। दोस्तों जो तुहानू मेरी ब्लॉग्स चंगे लगते हैं तो उन्होंने लाइक, तो मेरे चैनल में सबसक्राइब तो शेयर साड़िया वीडियो जरूर करो, क्योंकि थोड़ा जहा अच्छा लगता है ना कोई पैम्पर करे। जिमें बहुत सारे प्यारे प्यारे व्यूअर्स ने, प्यारे प्यारे सबसक्राइबर्स ने, वड्डे छोटे बहुत ज़्यादा प्यार देंगे ने, बड़ा अच्छा लगता है। थोड़ा बहुत बहुत धन्यवाद। तो वीडियोज चंगिया लगदिया ने तो लाइक जरूर करा करो, चैनल में सबसक्राइब करना तो शेयर करना ना भुलना। तो हाँ, त्यौहार जड़े आ वधिया तरीके नाल मनाओ, बाहर नहीं मना सकते दैट्स ओके, लेकिन फैमिली जी तुसी गैट टूगैदर कर सकते हो जितनी वो करो, लेकिन संभल के करो, प्रिकॉशंस लैके करो। तो मिठाइयाँ
घर दे विच बनाओ, क्योंकि घर दे विच बनाई गई चीज़ की कोई रीस नहीं परफेक्ट बनदियां ने, ठीक है नहीं बनदियां ने ना सही, लेकिन न्यूट्रिशनल भरिया होंदियां ने, ते जरूरी नहीं है कि एक परफेक्ट ही बनना चाहिए। हाँ जी मैं आया हैंड वॉश करके। ओके, जरूरी नहीं है कि एक परफेक्ट बनना चाहिए, लेकिन उस न्यूट्रिशन वैल्यू होनी चाहिए। तो जिदा की आदत असं अपने बच्चे खाने की पा देनी है ना, ओदा दी साडे बच्चे नू पैनी है, ते ओही चीज़ां उन्हूं टेस्टी लगनियां ने जिहड़ियां असीं उन्हां नू बना के देनियां ने। चिटचैट भी हो गई, मूँह मिठा भी हो गया, थोड़ी जी की कहिंदे ने ज्ञान वाली गल भी हो गई, ते हुण ब्लॉग दा इत्थे ही एंड करदे आं। तुहानू सारिआं नू प्यार भरी सति श्री अकाल, गुड नाइट। तुसीं हसते वसते रहो, खिलखिलांदे रहो, ते ओही खिलिया चेहरा लैके मेरे ब्लॉग देखो, ते मेरे ब्लॉग्स नू लाइक करो, सबसक्राइब करो, ते शेयर करो। सति श्री अकाल।